हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय चैनल। कि मैं पिछले वीडियो में बात किया था कि मेरे पास जो कुछ कंपोनेंट्स आने वाले हैं मेरे नए पीसी बिल्ड के लिए, जो एक बजट फ़ोटो एडिटिंग कैजुअल गेमिंग का पीसी होने वाला, इसका जो बजट है वो 21,000 के ऊपर का नहीं होगा। तो मैं आज वो सारे इक्विपमेंट्स आ चुके हैं, वो सारे कंपोनेंट्स मेरे पास हैं। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि क्या क्या कंपोनेंट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ अपने नए पीसी बिल्ड के लिए। जो एक बहुत ही बजट पीसी बिल्ड होने वाला है, जिसमें आप एवरेज FPS पे आप मॉडर्न गेम्स वगैरह भी खेल पाएंगे और अपग्रेडेबल है, आगे आप अपग्रेड भी कर सकते हैं। अभी अगर जैसा कि जो मैं बिल्ड कर रहा हूँ इसमें आप फोटो एडिटिंग, डिज़ाइनिंग वगैरह के काम भी कर सकते हैं। तो जो पीसी का सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट जो पार्ट्स होता है वो होता है प्रोसेसर। जो मैं प्रोसेसर यूज़ कर रहा हूँ Ryzen 3 2200G। तो ये 3.7 गीगाहर्ट्ज़ का है मैक्स बूस्ट करते हो तो, और नॉर्मल जो इसका बेस जो है वो 3.5 गीगाहर्ट्ज़ पे काम करता है। ये एक 4 कोर 4 थ्रेड प्रोसेसर है और इसमें आपको Ryzen का रेडियन ग्राफिक्स भी आपको मिलता है, रेडियन ग्राफिक्स भी आपको इसमें मिल जाता है। तो ये इनबिल्ट ग्राफिक्स होने वाला आपका ये प्रोसेसर है। तो अब इसे हम ऐड करेंगे अपने बिल्ड में, आपको अलग से कोई ग्राफिक्स कार्ड लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मैं एक SSD यूज़ करूँगा। ये SSD जो है वो 240 GB का जो ये क्रूसियल का SSD है, इसका जो प्राइस है वो अराउंड 2500 के आसपास में है। Ryzen 3 2200G का जो प्राइस है वो 6700 से 7000 के आसपास का है। ये जो 3000 मेगाहर्ट्ज़ कोर्सर का वेंजेंस सीरीज़ का है, इसका जो प्राइस है वो 2700 के आसपास का है। ये कोर्सर का 450 वोल्ट का जो SMP है, इसका जो प्राइस है 2800 के आसपास का है। ये गीगाबाइट का A320 जो मदरबोर्ड है, ये इसका जो प्राइस है अराउंड 3800 से 3900 के आसपास का है। तो ये पीसी एक बजट पीसी है मोस्टली उन लोगों के लिए जो 30,000 के आसपास एक बढ़िया गेमिंग पीसी देखते हो या फिर एक बढ़िया एडिटिंग पीसी देखते हो, तो उसके लिए है। तो जो कैबिनेट में यूज़ करने जा रहा हूँ वो एक बढ़िया कैबिनेट है। उसका प्राइस अराउंड 2400 से 2500 के आसपास आपको मिल जाएगा। तो ओवरऑल जो ये बिल्ड है ये अराउंड 21,000 के आसपास का होने वाला है। तो मैं अभी इसे बिल्ड करूँगा और आप देखेंगे कि ये कैसा फंक्शन करता है। मैं विंडो इंस्टॉल करने के बाद भी आपको दिखाऊँगा, तो बने रहिए।
आप देख पा रहे हैं ये Ryzen 320 200G का फर्स्ट जनरेशन का CPU लगा हुआ है, जिसमें इनबिल्ट ग्राफिक्स भी है। और साथ ही साथ इसका जो कैबिनेट है वो एक बहुत बढ़िया कैबिनेट है जो अमेजन एक्सक्लूसिव मिलता है, जिसका मॉडल नंबर है 200TG एंड ESport के ब्रांड से ये सेल हो रहा है। बहुत ही मजबूत क्वालिटी का है। और इसमें जो SMP लगा हुआ है वो SMP है Corsair का 450 गीगाबाइट का A320 का मदरबोर्ड है, 8GB का Corsair का रैम लगा हुआ है और एक SSD लगा हुआ है 250GB का। तो अराउंड इसका जो बजट है अराउंड 21 to 22,000 के आसपास। अगर आप अच्छे प्राइस पे, अगर फेस्टिव डील पे या लिमिटेड टाइम ऑफर पे अगर आप कंपोनेंट्स वगैरह खरीदते हैं तो वहीं आपको मिल पाएगा, नहीं तो अराउंड 24 to 25 के आसपास चला जाएगा इसका प्राइस। तो ये एक बिल्ट है जो नॉर्मली जो कैजुअल फोटो एडिटिंग करते हैं, कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह करते हैं या फिर कभी कभी गेम भी खेल लेते हैं, तो उनके लिए ये PC है। तो ये PC मैंने बिल्ड किया, मैंने असेंबल किया है ऑनलाइन प्रोडक्ट्स खरीद के। तो आपको भी अगर PC असेंबल करना है या फिर उसके बारे में अगर कुछ जानना है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं।